देखिए दोस्तों, ये मेरा नया NSG टेनिस बैग, इसका स्टिकर देखिए कितना शानदार है। यहाँ पे NSG का लोगो भी है। और इसका ग्रिप की बात करें तो ये रेड कलर में ग्रिप मिला है मुझे। ये कश्मीरी मिलो है, यहाँ पे देखिए लिखा भी हुआ है कश्मीर मिलो। देखिए ये आगे से इसका ऊपर का टॉप एजेस कितने शार्प हैं और जो इसका ब्रांड है बहुत अच्छा है। आप इसको फ्लिपकार्ट से बाय कर सकते हैं। ये बड़ा सस्ते में मिला है, सिर्फ 299 में। देखिए दोस्तों।